अगर आप रास्ते में वो गाड़ी में चेक लाइट आ जाए तो आपने इसे ऐसे क्लियर करना है, बैटरी का टर्मिनेट उतारना है। ये माइनस वाला आप टर्मिनेट उतारेंगे, उतार के तकरीबन 2-4 सेकंड के लिए इसे जो है ना वो आप रखेंगे, फिर टर्मिनेट लगाएंगे इसे। अब चलो मारते हैं। ये देखें, अब ये जो चेकलाइट है वो क्लियर हो गई है। आप सफ़र इजीली कर सकते हैं, अपनी मंजिल तक पहुंच सकते हैं। बाद में अगर दोबारा फिर आ जाए तो फिर आप करीबी अपने किसी दोस्त को या मैकेनिक को चेक करवाएं, बीच में क्या कोड आ रहा है उसे क्लियर करवाएं। मदीना ऑटो गैराज, फैसलाबाद।